नमस्कार दोस्तों, भारत का मौसम चैनल में आपका स्वागत है। किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत के मैदानी इलाकों को प्रभावित करेगा, जिसके कारण मौसम में बदलाव संभव है और मैदानी इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश होगी। मौसम की ताज़ा अपडेट पाने के लिए भारत का मौसम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और 21 से 27 दिसंबर के बीच का आप मौसम पूर्वानुमान देख सकते हैं। दोस्तों, बारिश वाला रीजन आप देख सकते हैं। उत्तरी राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और पश्चिमी यूपी, इस एरिया में हल्की से मध्यम बारिश होगी, जो 26-27 दिसंबर के आसपास संभव है। धन्यवाद।